I created these sound effects with my voice, just like this. ऐसे साउंड इफेक्ट्स क्रिएट करने के लिए गो टू फायरफ्लाई और इसके वॉइस टू साउंड इफेक्ट सेक्शन में चले जाओ। फिर यहाँ पे डिस्क्राइब करो आपको किस टाइप की वॉइस जनरेट करनी है। जैसे मैंने यहाँ पे टाइप किया काऊ मूव। फिर स्क्रॉल डाउन करो और क्लिक करो रिकॉर्ड वॉइस पे। मूव मूव, देन स्टॉप रिकॉर्डिंग एंड हिट ऑन जनरेट। थोड़ी देर में आपके पास यहाँ पे बहुत सारे वेरिएशंस मिल जाएंगे साउंड इफेक्ट्स के। देन सिलेक्ट द बेस्ट वन, जो भी आपको पसंद आए। फॉर माई प्रोजेक्ट आई लाइक द फर्स्ट वन बेटर। बस इसे सिंपली डाउनलोड करो और यूज़ करो। सो ट्राई इट।